हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका वो सभी ब्लॉग्स में। और आप सभी को गुड मॉर्निंग, शुभ प्रभात। और आज के दिन की शुरुआत हो चुकी है। देखो धूप निकल आई है, नाश्ता पानी हम कर चुके हैं। अब हम जा रहे हैं दुकान। धूप लग रही है बहुत तेज, मैंने टुकला निकाल दिया। वेस्ट लेके आ गया। मैं चलती हूँ उधर दीदी के घर पे। तो दीदी अपने नाती को देखने गई थी, तो आ गई है। तो 2-4 दिन से हम मिले नहीं हैं, तो थोड़ा जाते हैं उनके घर पे। 1500 रुपये की साड़ी है, अच्छा है ना कलर। दीदी ये साड़ी लाई है, देखो थोड़ी हैवी है। और ये है 2800 रुपये की। दी हुई मूलियाँ ले जाते हैं अंदर। देखो गुलदाउदी के फ्लावर खिलने वाले हैं। ये है, ओहो स्टैम्प टूट गई मेरे से। आराम से किराना मत, सिंक पे लग रहा है। कुसोगरे आदमी है ये, कुसोगरे है। हम जाते हैं थोड़ा छत में। कपड़े मैंने धो लिए हैं, कपड़े भी और वपड़े भी धो लिए मैंने। और हम पियेंगे। मैं पी रही हूँ सूप। फटकारे ले ले तू, फिर खांसी होगी ना। इसमें क्या लिखा हुआ है? आई लव माई लिटिल सिस्टर। तो मेरे भैया ने ये राखी में मुझे गिफ्ट किया था। पी रही हूँ सूप और कॉफी पीती हूँ इसमें बस, है ना प्यारा। दोनों के दोनों कल भी चिल्ला रही थी, पता नहीं लड़ रही हैं, लड़ाई कर रही हैं, फिर रो रहे। मुझे लग रहा है किसी पक्षी के बच्चे हैं और इनकी माँ नहीं मिल रही इनको। ढंग से करना वरना कर अच्छे से कर। मैं तेरे मुंह पे चिढ़ा दी। हाँ दोस्तों अभी बनाऊंगी मैं खाना, और शाम को भूजूंगी मैं भट्ट। तो जो घर की सोयाबीन दाल होती है ना, उनको हम भट्ट बोलते हैं। तो घर की ही है। तो वैसे दाल में तो बच्चे खाना उतना पसंद नहीं करते, लेकिन जो भूज के बनाऊंगी उसको तवे में। तो आज करेंगे हम अपने चूल्हे का उद्घाटन, और उसमें बनाएंगे हम भूज के भट्ट। तो भट्ट भूज के राख में भूजते हैं उसको हमारे गढ़वाल में। और गरम गरम भट्ट खाने से क्या होता है, जो ये हमारा थ्रोट होता है ना, जो इन्फेक्शन और स्वेलिंग टाइप की रहती है, जिससे हमको गले में खराश और खांसी वगैरह आती है ना, तो उसकी हो जाती है सिकाई। तो सिकाई का बहुत ही बेहतरीन तरीका है। और एक और तरीका है जुखाम भगाने का, जो कोदे का आटा। तो कोदे के आटे को छाछ गरम करनी है कढ़ाई में, और उसके बाद उसको डालना है थोड़ा सा, 1 कटोरी। उसके बाद बेलन से घुमा के उसको बनाना है पल्यू, जैसे छचिंडा बनता है उसी टाइप से बनाना है पल्यू। और उसमें आप फिर अपने अकॉर्डिंग जो चीनी खाना चाहता है चीनी खाए, जो चटपटा सा नमक डालना चाहता है वो डाले। तो उसको खाने के बाद तुरंत 1-2 दिन में ही जुकाम ठीक हो जाता है। तो कफ वगैरह सारा वो निकाल देता है। और मेरा तो बहुत मन कर रहा है उसको खाने का, लेकिन कोदा का पिस्यू है नहीं हमारे घर में। कोई डर नहीं है। मैंने कचमोली बना दी रे तुम्हारे। जरा आज पकड़ते हैं इसे, कचमोली बनाते हैं आज इसकी। अपन से वो भी करता है ऐसी बातें फालतू। कैसे देख रहा मुझे मुंडी घुमा के। बेड़ो ये मुझ पे हंस रहा है, देखो। कल को दांत देखो खजी गए फिर जी बीटेक लगाओ। ये माँ कुछ टाइम बाद पपीज होंगे, छोटे छोटे पपीज, जिनको लोग थैले में बोरिया में बांध के इधर उधर धोल के आ जाएंगे। धोल के मतलब छोड़ के आ जाएंगे। ये ऐसी माँ है कि इसको कोई ऐतराज़ भी नहीं होता है। जब तक छोटे रहते हैं वो 10-15 दिन के, तब तक ही उनकी रखवाली करेगी। उसके बाद कोई भी ले जाए, इसको कुछ खास वो नहीं होता है। इधर गली में अगर कोई फेरी वाला या फिर कोई भी आता है ना अजनबी, तुरंत वहाँ से आके उसकी टंगड़ी पकड़ लेती है। तो कोई आएगा मेरे घर में तो ध्यान से आना। तो दोस्तों आ गए हैं हमारे भट्ट। ये है सोयाबीन, ये है हमारा चूल्हा। और ये कुड़गुट मुड़गुट लकड़ियाँ। अंग्रेज़ों को समझ में नहीं आ रहा होगा, अगर कोई अंग्रेज़ मेरा वीडियो देख रहा होगा। दिस इज़ कॉल्ड चूल्हा एंड दीज आर सोयाबीन्स एंड वुड्स, लकड़ी। ओके, फायर जलाने के लिए मिट्टी, ताकि चूल्हा जल्दी से मेरा ख़राब ना हो। और मेरा कुन्नू आ गया तवा। शाबाश, भारी है। तू नहीं उठा पा रहा इसको क्या? ये हमारी आग जल चुकी है, ये देखो। नया चूल्हा, थोड़ी दिक्कत होती है। नीचे से जो मिट्टी डाली ना वो भी थोड़ी गीली है, क्योंकि खेतों में पानी डाला गया था और खाण वाल पहला गया। तूने भी खाना है बट
भट खाएगा ये मेरी शर्मिली अबर कंसर मानी और गिच चपड़ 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 चपड़। तो चलो चढ़ गया है हमारा तवा और भट है तैयार, लेकिन इसमें चाहिए होती राख। तो राख मेरे चूल्हे में अभी हुई नहीं है, तो मैं राख मैंने बगल में से मंगवा रखी किसी से। आग बुझनी नहीं चाहिए बस। ये देखो खन्नू, खन्नू मतलब मेरे ससुराल में बोलते हैं इसे खन्नू, और बोलते हैं मेरे रुक जा खाते जाने, मेरे मायके में बोलते हैं इसको राख। छरुण, तो छरुण पहले छरुण डाल दें कि पहले भट डाल दें? यार मुझे तो पता ही नहीं है वैसे इतनी प्रोसेसिंग, लेकिन चलो खन्नू डाल देते हैं, उसने भी गर्म होना है बस ना। ओ लूण वो राख रूप मंत्र क्या तो बोलो, ओम फट स्वाहा इना रे इना तू ही। ओम नजर ना लगे किसी। और खाने वाले देखो कितने, योग 2 3 ये 4 ये तो शर्मिली। और ये सबसे पहला आ गया। आग जल रही है, मेरा मुंह कैसे ग्लो कर रहा है, आग से चमक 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 रहा है। तो हुई ना इस शहरों में गांव जैसी लाइफ, तो मज़ा आता है ऐसी लाइफ जीने में। गांव जैसी लाइफ ठीक लगती है। ये देखो दगड़ियों, हाँ कपड़े से करना पड़ेगा ना। पहले घूम जाएंगे। तो हमने डाल दिए भट, अरे भट राख ज़्यादा हुई क्या? राख ज़्यादा डाल दिया। नहीं नहीं भट और है, तो भट पूरी डाल देती, लेकिन पता नहीं भाई बिना आगे नीचे में ढंग से। कितना अच्छा लग रहा है देखो दोस्तों हमारा चूल्हा। तो सब्सक्राइब कर देना। देख लो अंग्रेजों, तुमको तो समझ में नहीं आ रहा है। प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब माय चैनल, आई एम अ विलेज गर्ल। अब इसको थोड़ा सा कपड़े से ऐसे ऐसे हिलाना पड़ता है। लो खलोड़ो, ये तो तीन तवा फूकिया लोड़ी, झेल ज़्यादा लगे। अच्छा आप लोड़ी हमारे फूक गया। अरे नहीं, तूने कुछ ज़्यादा ही नीचे कर दे, नीचे कर, क्या करना? अरे नीचे कर लकड़ियाँ, इन ज़्यादा झेल लगे। गाइस इसने ज़्यादा झेल लगा दी है। गाइस आके सामने मस्त आते हैं, मैं वीडियो कितनी मस्त आ रही है ना, है ना। लाल पिरपरा आना ना, हम जन बुलंद की लाल पिरपरे तो होंगे ही। हम सगोड़े की हरी भुजी ताज़ा सब्जी खा रहे हैं और भट खाने वाले हैं। तो भट इज़ अ गुड रेमेडी फॉर कफ एंड क्या बोलते हैं उसे, रिलीफ देता है गले में। तो भट भूज के ज़रूर खाएं और अपने बच्चों को भी खिलाएं इस सर्दियों में। तो जब भुज जाएंगे भट तब मिलेंगे हम आपको फटाफट। तो चट चट आवाज़ आ रही, देखो सोयाबीन की भुजने की, मस्त भूज जा रहे हैं। सोयाबीन तो है, हमने इसमें राख डाला गया ना। कोई बात नहीं, राख झड़ तो राख थोड़ी खानी है। तो गिर मत जाना। और ये इसको देखना, इसको पता है कि इन्होंने कुछ खाना है, तो ये जा नहीं रहा है यहाँ से। चलो इसको भी दे देंगे। दो दानी है तभी दे दिला। अरे टिमरू टिमरू। तो भाई भट भूजते हैं और भट्टों का आनंद लेते हैं सर्दियों में। हमें अब सर्दियों में शाम के टाइम तो हम कभी कभी माल्टे भी खा लेते थे इतनी ठंड में, और यहाँ नहीं पचता है। और शाम के टाइम हम लोग मतलब सारी लड़कियाँ या तो खेलते थे बट्टी, और बट्टी के साथ साथ स्वेटर के अंदर यहाँ फोल्ड करा रहता था भट, और भट खाते रहते थे और आनंद लेते थे सर्दियों का। तो आज वो दिन फिर से याद आ गया है, बचपन के दिन याद आ गए हैं दोस्तों। तो बट्टी भी खेलेंगे, कल से हम बट्टी खेलेंगे, लेकिन बट्टी नहीं, हम यहाँ वो खेलते हैं पिट्ठू और खो खो। तो इस साल अभी शुरुआत नहीं करी है हमने पिट्ठू की, अब 1-2 दिन बाद करेंगे। ये टाइम में कोई गांव जाना मत देगा। आओ रे भट खाना खुनी बुझेगी ना एक बार टेस्ट करा दो। और दोस्तों खाने के साथ साथ अगर इसकी भाप, इस तवे को एकदम से ले जाके भाप बच्चों को दी जाए ना, तो इसकी भाप भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो जुकाम के लिए इसकी भाप बहुत ज़्यादा कारगर होती है। तो हम लोग भूलते जा रहे हैं, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को याद दिला दूं, ताकि आप लोग जो शहरों में रह रहे हैं फटाफट से अपना चूल्हा जलाएं और भट्ट भूजें। तो भट्ट भूजो अपनी सर्दी जुकाम को, और गांव से मंगाओ भट्ट। गांव मत जाओ और गांव से मंगाओ भट्ट। तो हम भी शहरों में हैं, लेकिन हम तो ऐसी जगह में। और ये देखो जिस देवी ने हमको भट्ट दिए थे वो प्रकट हो चुकी हैं, और हम इनको भी खिलाएंगे भट्ट। क्या लाए तुम मेरे लिए? ये जान बुझी में तो मुँह खिलाना बोली जुकाम खलास हो जाला, पता छी ना, पता ना। हाँ रखो, पत्ते तो हम खाएंगे। चलो बैठो, आंटी के लिए कुर्सी लेके आ, वाइट वाली। सॉरी प्लेट ला। ओह दोस्तों
मैं सूंघती हूँ इसकी भाप। इसके मेरे को सुना। इसकी भाप सूंघते, इसकी भाप जरूर लेनी चाहिए। देखो सूंघ। हाँ। और इसने ना झेल ज़्यादा लगा रही थी, बट थोड़े ऐसे लग रहा है मुझे कि फूक गए। हाँ यार, मार्क्स नहीं, झेल तेज लगा है। लाठी हट। पहले दिन का भट इसने फूक दिया। हाँ मैं तुम्हें अब गाइस हम खाएंगे। तुम्हारा लोड झेल लगा दे, भिबड़ाट कह रही कौन बोल? है। कौन? कौन? ये किसमें डाल? हाँ डाल दे। हाँ। दीदी कह रही तुमने भट काले कर दिए, फूक दिए। अब इनकी लोड़ी नहीं लगाई और मैं मधुबन बार में टुन टुन क्या है क्या? टन भट पूजन सबल। इनके घर में बहुत भट हैं, लुखा लड़ो। तो कल हम परसों इनके घर में भूजेंगे भट। फिलहाल हम भट का ठंडे होने का इंतजार और करते हमारे हैं। ईंट का चूल्हा है, ईंट और सर पे पड़ रहा है पाला। ये प्यार उमड़ो। चलो ठंडे होने देते हैं भट, उसके बाद स्वाद लेते हैं। इसमें ना राख ज़्यादा हो गई, इसको थोड़ा छींटना पड़ेगा। तो जय भैरवनाथ, जय निरंकार। चखते हैं अपने भट। इसे मेरे कोई कड़ा होना। तो हाँ, जल तो रखें लेकिन कम जले हुए और अच्छे हो रहे हैं। रोटी। तो आज का ब्लॉग करते हैं हम यहीं पे समाप्त भट्टों के साथ। और भट खा लिया हमने। तो आप लोग भी आनंद लीजिए सर्दियों का भट्टों के साथ, और मूंगफली, गजक, गुड़पट्टी सब खाइए। और आपको मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा शुभ रात्रि। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।